तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे नए वीडियो पर। मैं आपका दोस्त अनीस खान आपके लिए लेकर आ गया हूँ एक नया वीडियो सिलाई मशीन का। अगर आपकी मशीन में भी ये संतरी नट आपका निकल गया है, इस नट से क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है वो भी मैं आपको बताऊंगा। अगर ये निकल गया है आपकी मशीन से, इसको कैसे लगाना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, अगर ये इसको संतरी नट बोलते हैं। अगर आपका ये नट थोड़ा यहाँ पर कट जाएगा और अगर ये ढीला भी हो जाएगा तो आपकी मशीन कट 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 की आवाज़ करने लगेगी। तो दोस्तों, वीडियो पूरा देखिए, क्योंकि वीडियो आप स्किप कर देंगे तो आपको कुछ समझ में नहीं आएगा। फिर आप कहेंगे भाई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है, आपका वीडियो देखा था। वीडियो को ये नट अगर आपका कटा हुआ है, अगर आपकी मशीन कट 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 की आवाज़ कर रही है, अगर आप तो आपका ये नट कट चुका है। आप बाजार जाइए और ये नट दूसरा लेकर आइए, तब हमारा ये वीडियो देखिए। मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ इसको कैसे लगाना है और इसको कितना टाइट करना है। सबसे पहले दोस्तों, आप एक नट को लगाइए इधर इस साइड से, आराम से मिलाकर लगा लीजिए। बहुत आराम से लग जाता है ये, इसी तरीके से इसको टाइट करिए। यहाँ से इधर इसको इतना टाइट करना है दोस्तों कि इसमें बिल्कुल बार भर प्ले रहनी चाहिए। बस कनेक्टिंग रॉड में ऐसे पहले इसको फुल टाइट करिए, एक राउंड घुमा दीजिए बस इसको, ऐसा इस तरह से। आप बस इतना याद रखिए, पहले इसको फुल टाइट कर दीजिए, वापस एक चूड़ी इसकी ढीली कर दीजिए तो इसका ये प्रॉपर तरीके से कस जाएगा। अब इसका ये नट डिबरी नहीं लगाएंगे इसमें तो कोई काम का नहीं है, ये वापस ढीला हो जाएगा। इसकी डिबरी को किस तरीके से लगाएंगे, हम इसको टाइट कर लेंगे। पहले इस तरीके से हमने इसको टाइट कर दिया है। अगर आप इसको ज़्यादा टाइट कर देंगे तो आपकी मशीन टाइट चलेगी, और अगर आप इसको थोड़ा ढीला छोड़ देंगे तो आपकी मशीन कट कट की आवाज़ करने लगेगी। इसको टाइट करने के लिए आपको ये दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, एक पेचकस और एक 10-11 का रिंच। एक पेचकस आप इस साइड लगाएंगे और इसको इधर लगाएंगे। आपका पेचकस नहीं घूमना चाहिए, सिर्फ आपको ये डिबरी टाइट करनी है इसकी। पेचकस को आप ढीला रखेंगे, वहीं एक जगह सेट कर लीजिए पेचकस को, और आपको सिर्फ ये टाइट करना है। बस हमारा ये टाइट हो गया है ज़्यादा, हम वापस से इसको थोड़ा ढीला कर लेंगे। इस तरीके से आप देखेंगे तो थोड़ा टाइट करके इस तरीके से चलाएंगे तो आपका मशीन चलने लगेगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। थोड़ा मैं और ढीला कर देता हूँ, क्योंकि ज़्यादा टाइट रखूँगा तो हमारा नट है वो कट जाएगा। इस तरीके से आप करेंगे तो यहाँ आपको ऐसा महसूस होगा कि यहाँ थोड़ा प्ले है। ये देखिए, आप देख सकते हैं। अगर आपको दिख नहीं रहा है तो आप आवाज़ सुन सकते हैं, थोड़ा टिक टिक की आवाज़ आ रही है, मतलब इसमें प्ले है। इतना करने के बाद थोड़ा इसमें ऑयल डाल दीजिए। यहाँ से थोड़ा ऑयल डाल देंगे, बस आपका काम हो गया। दोस्तों, वीडियो देखकर अगर आपने अपना प्रॉब्लम सॉल्व कर लिया है
और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो हमारे वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिए। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल जनक टेक्नोलॉजी किंग को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, क्योंकि आपको भविष्य में ऐसे ही बहुत सारे वीडियो देखने को हमारे चैनल पर मिलेंगे। ऐसे सॉल्यूशन मैं आपको देता रहूँगा आगे। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। थोड़ा सा ऑयल डाल रहा हूँ अपनी मशीन में बस।